बेटा मम्मी हमारी गाड़ी का बोगी रख रहे हैं। माल गाड़ी की बोगी है और एक ट्रेन यहाँ लगी है। और ये क्या है? ये ट्रेन नहीं है मम्मी, ये तो मालगाड़ी है। मालगाड़ी है। अच्छा ये मालगाड़ी है। और ये क्या बनाए हैं आप? ये क्या बनाए हैं? ये सुरंग। इसमें क्या होगा? जब पापा की कॉपी लेके सुरंग बना दी। और इसमें क्या होगा? एक में से ट्रेन जाएगी और ट्रेन के रास्ते मालगाड़ी भी जाएगी और ट्रेन के सुरंग में से ट्रेन भी जाएगी और गाड़ी के सुरंग में से बस भी जाएगी और गाड़ी के सुरंग में से गाड़ी भी जाएगी। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।